मामा ढोल बजाते, चूहे मामा ढोल बजाते, चूहे मामा ढोल बजाते। दौड़ दौड़ कर कान हिलाते, सारे घर में ध्यान लगाते। कोई नहीं है घर में जाना, भूख लगी है कुछ तो खाना। खाकर उसने माखन थोड़ा, खाकर उसने माखन थोड़ा, चौपाई से कूद पड़ा। ये क्या है? रुमाल होगा, ओहो आहा कमाल होगा। इसका सुंदर टोप बना लूं, राजा बन के सर पे लगा लूं। पर है कपड़ा गंदा मैला, धोबी चाचा से धुलवा लूं। धोबी चाचा मेरा कपड़ा धो कर दो। ना भाई ना, मुझे काम है। धोबी चाचा बड़े निकम्मे, मेरा कपड़ा धो नहीं पाते। धोबी चाचा बड़े निकम्मे, मेरा कपड़ा धो नहीं पाते। ना ना ना, ऐसा मत कहना, तेरा कपड़ा धो देता हूँ। धुला धुलाया कपड़ा ले दर्जी तक पहुँचे चूहे मामा। दर्जी नाना सुंदर सी एक टोपी सी दो। दर्जी नाना सुंदर सी एक टोपी सी दो। ना भाई ना, ना भाई ना, मुझे कहाँ है इतनी फुर्सत। अच्छा तो फिर सबसे कहूँगा, अच्छा तो फिर सबसे कहूँगा। दर्जी तो है पूरा निकम्मा, मेरी टोपी तक नहीं सीता। दर्जी तो है पूरा निकम्मा, मेरी टोपी तक नहीं सीता। ना ना ना, ऐसा ना कहना, तेरी टोपी सी देता हूँ। ना ना ना, ऐसा ना कहना, तेरी टोपी सी देता हूँ। टोपी ले चूहे मामा जी एक नानी से बोले। नानी ये लो टोपी, सुंदर सा कुन्ना लगा दो। ना भाई ना, मुझे काम है। अच्छा तो फिर सबसे कहूँगा, नानी बड़ी निकम्मी है। ना ना ना, ऐसा मत कहना, सुंदर फुन्ना सी देती हूँ। नानी ने सीधी जो टोपी सुंदर सुंदर बन गई, उसे देख चूहे मामा की छाती और भी तन गई। सुंदर टोपी पहन के चूहा राजमहल जा पहुंचा। अपना टोप पहनकर तुम दिखते हो नीरे बंदर। कहने लगा राजा जी देखो टोपी मेरी कितनी सुंदर। राजा जी चिढ़ गए, छीन ली चूहे से झट टोपी। चूहा झट से लगा चीखने, राजा भिखारी मेरी टोपी छीनी। राजा भिखारी मेरी टोपी छीनी। राजा ने बदनामी से डर झट से टोपी दे डाली। खुशी खुशी चूहे मामा जी अपने घर को लौटे। राजा डरपोक डर